क्या कर रहा रे? कहाँ रे? कहाँ नौटंकी कर रहा? हमको गाड़ी चाहिए, नहीं तो घर छोड़ के चल जाएंगे। पढ़ाई लिखाई साढ़े बस, बैठा बैठा मोबाइल चलाएगा, गाड़ी खोजता है। अब तू घर में उसी दिन पैर रखेगा जिस दिन अपना पैसा से तू गाड़ी लेगा। ठीक है। फिर आ गया तू। सुनना मम्मी, ऐसा ही नहीं आया है। तू बोली थी ना अपना पैसा से गाड़ी लेके आना, अपना पैसा से गाड़ी लेके आया है, वो भी 3 व्हीलर। कहाँ तेरा गाड़ी? वो देख। कुत्ता कहीं का, तोरा तो हम